इनमें से किसका ट्रैक्टर जॉनी भाई की बस को कीचड़ के खेत से भर निकाल पाएगा, चलिए देखते हैं। नंबर 1 पर छपरी गुरुवीर का ट्रैक्टर, नंबर 2 पर सुखचैन भाई का ट्रैक्टर, नंबर 3 पर रोहित भाई का ट्रैक्टर। ये ट्रैक्टर देखने से पहले अगर आप निशु भाई के सच्चे फैन हैं तो वीडियो की लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो।